हबक्कूक तीसरा बाब। शिगायुनूत के सुर पर हबक्कूक नबी की दुआ। ए खुदावंद, मैंने तेरी शोहरत सुनी और डर गया। ए खुदावंद, इसी जमाना में अपने काम को बहाल कर, इसी जमाने में उसको जाहिर कर। कहर के वक्त रहम को याद फरमा। खुदा तिमान से आया और कुद्दूस कोहे फरान से। उसका जलाल आसमान पर छा गया और जमीन उसकी हमद से मामूर हो गई। उसकी जगमगाहट नूर की मानिंद थी, उसके हाथ से किरणें निकलती थी और इसमें उसकी कुदरत निहा थी। वबा उसके आगे आगे चलती थी और आतिशी तीर उसके कदमों से निकलते थे। वो खड़ा हुआ और जमीन थर्रा गई। उसने निगाह की और कौमें परागंदा हो गईं। अजली पहाड़ पारा पारा हो गए, कदीम टीले झुक गए। उसकी राहें अजली हैं। मैंने कूश के खैमों को मुसीबत में देखा, मुल्क मदियान के पर्दे हिल गए। ए खुदावंद, क्या तू नदियों से बेजार था? क्या तेरा कहर दरियाओं पर था? क्या तेरा गजब समंदर पर था कि तू अपने घोड़ों और फतेयाब रथों पर सवार हुआ? तेरी कमान खिलाफ से निकाली गई, तेरा अहद कबाइल के साथ अस्तवार था। तूने जमीन को नदियों से चीर डाला। पहाड़ तुझे देखकर कांप गए, सैलाब गुजर गए, समंदर से शोर उठा और मौजें बुलंद हुई। तेरे उड़ने वाले तीरों की रोशनी से, तेरे चमकीले भाले की झलक से आफताब व महताब अपने बुर्जों में ठहर गए। तू गजबनाक होकर मुल्क में से गुजरा। तूने कहर से कौमों को पायमाल किया। तू अपने लोगों की निजात की खातिर निकला, हाँ, अपने ममसूह की निजात की खातिर। तूने शरीर के घर की छत गिरा दी और उसकी बुनियाद खोद डाली। तूने उसी के लट से उसके बहादुरों के सर फोड़े। वो मुझे परागंदा करने को गर्दबात की तरह आए। वो गरीबों को तनाहे में निगल जाने पर खुश थे। तू अपने घोड़ों पर सवार होकर समंदर से, हाँ, बड़े सैलाब से पार हो गया। मैंने सुना और मेरा दिल दहल गया। उस शोर के सबब से मेरे होंठ हिलने लगे, मेरी हड्डियां बोसीदा हो गईं और मैं खड़े खड़े कांपने लगा। लेकिन मैं सब्र से उनके बुरे दिन का मुंतजिर हूँ जो इकट्ठे होकर हम पर हमला करते हैं। अगरचे इंजीर का दरख्त ना फूले और ताक में फल न लगे और जैतून का हासिल जाया हो जाए और खेतों में कुछ पैदावार ना हो और भेड़ खाना से भेड़ें जाती रहें और तवेलों में मवेशी ना हो, तो भी मैं खुदावंद से खुश रहूंगा और अपने निजात बख्श खुदा से खुश वक्त होऊंगा। खुदावंद खुदा मेरी तवानाई है। वो मेरे पांव हिरनी के से बना देता है और मुझे मेरी ऊंची जगहों में चलाता है। आमीन।